नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको जुफेक्स स्पोर्ट सिरप के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगा, इस वीडियो को लाइक जरूर करें और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, आज मैं आपको जुफेक्स स्पोर्ट सिरप के बारे में बताऊंगा, जो कि आपके गले के लिए बहुत ही जबरदस्त सिरप है। अगर आपके गले में खांसी है, या आपके खांसते खांसते छाती में जलन हो रहा है, या आपके बहुत ज़्यादा इचिंग वाली खांसी हो रही है, तो उस सारी खांसी को ठीक करता है ये जुफेक्स स्पोर्ट्स सिरप। दोस्तों, यहाँ जो सिरप है संपूर्ण आयुर्वेदिक है। ये यूज़ करो तो आपको 1% का साइड इफेक्ट है नहीं, बल्कि एमिल कंपनी का है और ये आयुर्वेदिक सिरप है। दोस्तों, यह सिरप जो है आपके नज़दीकी केमिस्ट शॉप पे, मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा।